नमस्कार दोस्तों, मैं रोशन आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे और आपके YouTube चैनल बनाओ और खिलाओ में। दोस्तों, आज की जो रेसिपी है वो है सोयाबीन चिल्ली की। ये एक चाइनीज डिश है, बस इंडियन तड़का हम लोगों ने लगाया है। आपने पनीर चिल्ली खाई होगी, चिकन चिल्ली खाई होगी, लेकिन आपने अगर ऐसे सोयाबीन चिल्ली बना ली तो आप ये सब खाना भूल जाओगे। तो मेरे चैनल का कोई इंट्रो वगैरह नहीं है, बिना बात का मैं टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, सीधे रेसिपी पे आता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। ये मैंने सोयाबीन ले ली है, इसे मैं अब 15 से 20 मिनट भिगो के छोड़ दूंगा। अब ये 15 से 20 मिनट मैंने इसे भिगो लिया है। अब मैं इसमें का जो एक्स्ट्रा पानी है वो निचोड़ के बाहर कर दूंगा। अच्छे से आपको पानी निचोड़ लेना है और ज़्यादा भी नहीं निचोड़ना है, बस एक्स्ट्रा जो पानी है वो निकल जाना चाहिए। तो ये मैंने सारे पानी निचोड़ लिए हैं सोयाबीन में से, और थोड़ी सी इसमें नमी है, इतनी नमी रहनी चाहिए सोयाबीन में। अब हम इसमें डालेंगे नमक। डाल देना है आपको, 1 चम्मच मैंने नमक डाल दी है। अब इसमें थोड़ा सा मैं रेड कलर फूड कलर ऐड करूँगा ताकि इसमें अच्छा सा थोड़ा सा कलर आ सके। अब इसमें मैं कॉर्नफ्लोर ऐड करूँगा, ये 1 कटोरी है। अब हम इसे अपने हाथों की मदद से इसे मिलाएंगे अच्छे से, सोयाबीन को और कॉर्नफ्लोर को। अब ये हो चुकी है, मैंने मिला लिया है। अब इसे हम साइड में रख लेंगे और देख लेते हैं हमें सब्जियां क्या चाहिए। ये मैंने पत्ता गोभी ले ली है, इसे मैंने रफली चॉप कर लिया है लंबे लंबे। ये शिमला मिर्च ले ली है, इसे भी मैंने चॉप कर लिया है। ये गाजर है, इसे भी आपको लंबे लंबे चॉप कर लेने हैं। ये प्याज है, इसे भी आपको लंबा लंबा रफली चॉप करना है। इन सारी सब्जियों को आपको रफली चॉप करना है। और ये हरी मिर्च है, मैंने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग 4-5 हरी मिर्च ले ली है। अब ये मैंने कढ़ाई में तेल ले लिया है। अब इसमें हम जो हमारी जो सोयाबीन थी वो हम सारे तल लेंगे। इसमें सावधानी से डालिएगा सोयाबीन, वरना आपके हाथ भी जल सकते हैं। और एक साइड से आपको उसको छेड़ना नहीं है, 2-3 मिनट के बाद ही आपको जो सोयाबीन है उसको अलट पलट करना है, वरना सोयाबीन चिपकने लगेगा। तो अब ये मैंने लगभग 15 मिनट पकाए हैं इसे अलट पलट इधर उधर करके अच्छी तरह से। अब 15 मिनट के बाद आपको सारे जो सोयाबीन हैं वो निकाल लेने हैं, और ऐसे ही आपको सारे सोयाबीन तल लेने हैं। तो ये मैंने सोयाबीन तल लिए हैं। अब हम सोयाबीन चिल्ली बना लेते हैं। तो ये फिर से मैंने एक कढ़ाई ले ली है, इसमें मैं ऑयल डालूंगा थोड़ा सा। और जब ऑयल गर्म हो जाए तो अब इसमें मैं डालूंगा प्याज। डाल देंगे पहले जो रफली चॉप किए हुए प्याज हैं। फिर इसमें डाल देंगे शिमला मिर्च जो हमने रफली चॉप की थी। अब डाल देंगे गाजर। सब्जियां आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, कम भी ले सकते हैं या ज़्यादा भी ले सकते हैं। अब मैंने इसमें पत्ता गोभी डाल दी है। अब इसमें टोस्ट करूंगा। इसे पूरा तो पकाना नहीं है आपको। अगर आपने चाइनीज़ खाना बनाया होगा तो आपको पता होगा कि सब्जियां पूरी नहीं पकती हैं। तो अब मैंने मिर्ची डाल दी है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब मैंने इसे 2 मिनट तक पकाया है। इसमें फिर मैं पानी डालूंगा, लगभग 1 कप मैंने पानी डाल दिया है। आपको इतना पानी डालना है कि सब्जियां ढक जाएं। अब मैंने पानी डाल दिया है। अब इसमें मैं डालूंगा ये चटनी। अगर आपको इस चटनी की रेसिपी चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप देख सकते हैं। वरना आप ये सेजवान सॉस का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने ये चटनी 3 चम्मच डाल दी है। अब मैंने इसमें 1 चम्मच पनीर चिली मसाला डाल दिया है। आपको बाजार में आसानी से मिल जाएगा ये पनीर चिली मसाला। अब मैंने इसमें एंजिनोमोटो डाल दिया आधा चम्मच। 2 चम्मच मैंने सोया सॉस डाल दिया है, डार्क सोया सॉस। 1 चम्मच मैंने विनेगर डाल दिया है, और 3 चम्मच मैंने ग्रीन चिली सॉस डाल दी है। अब इसे हमें पकाना है जब तक ये इसमें उबाल ना आ जाए। इसे मैं 2 से 3 मिनट तक पकाऊंगा। जब अच्छे से इसमें उबाल आने लगे तो इसमें आपको सारे जो सोयाबीन है वो इसमें डाल देने हैं। और आपने गौर किया होगा तो मैंने इसमें नमक नहीं डाला है, क्योंकि जो सॉस मैंने यूज़ किए हैं, जो चटनी मैंने यूज़ की है उसमें नमक था पहले से ही। तो अब इसे अच्छे से आपको मिला लेना है, टॉस कर लेना है, और सोयाबीन डालने के बाद आपको 2 मिनट तक पकाना है। तैयार है आपकी सोयाबीन चिल्ली। तो अब कर लेते हैं प्लेटिंग।
दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी और आप अपने घर में से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यकीन मानिए ये बहुत टेस्टी और लजीज बनती है। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। मुझे आपके सपोर्ट और प्यार की बहुत ज़रूरत है। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। मैं फिर मिलूंगा आप लोगों से एक नए रेसिपी, एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।